फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके YouTube चैनल इलेक्ट्रिशियन ज्ञान में। फ्रेंड, आज हम जो बात करने वाले हैं वो इस टॉपिक पे करने वाले हैं फ्रेंड कि जो हमारा DD फ्री डिश का सेटअप बॉक्स होता है फ्रेंड, इसके अंदर कई बार क्या होता है, आईसी के अंदर प्रॉब्लम होने की वजह से जो इसमें वॉल्यूम का इशू आ जाता है और हमारी जो टेलीविज़न होती है उसके अंदर वॉल्यूम नहीं आ पाता। इसके कारण हमें ये पूरी जो पीसीबी होती है इसको चेंज करवाना पड़ता है। और फ्रेंड, जो इसके अंदर ये जो ऑडियो आईसी लगी हुई है फ्रेंड, इसके अंदर जो ऑडियो आईसी लगी हुई है आपको पास से दिखा देता हूँ। कभी कभी क्या होता है फ्रेंड, ये ब्रेक हो जाती है। इसमें कुछ प्रॉब्लम आने की वजह से हमारी जो टेलीविज़न है उसमें आवाज़ नहीं आ पाती। तो फ्रेंड, आपको आज मैं इसी प्रकार की मेरे पास में एक पीसीबी है, इसके अंदर आपको एक ट्रिक के माध्यम से आपकी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। फ्रेंड, इस ट्रिक से आपकी प्रॉब्लम लगभग पूरी तरह से सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड, आप वीडियो में बने रहिए, भी रुपया इसमें खर्च नहीं होने वाला है। फ्रेंड, इसमें भी उसी प्रकार की ऑडियो आईसी लगी हुई है। तो फ्रेंड, चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ, आप वीडियो में बने रहिए। फ्रेंड, आपको जो सबसे पहले जो काम करना होगा वो ये करना होगा फ्रेंड, जो ये हमारे ऑडियो के आउटपुट है इनमें जो अंदर एक क्लिप लगी हुई हैं जो ऊपर वाले नीचे वाले आउटपुट से ऊपर वाले आउटपुट में कॉमन हो रखे हैं। फ्रेंड, उसको हमें क्या करना होगा फ्रेंड, किसी प्लायर या किसी इस प्रकार की चीज़ से इनको जो ये पत्ती लगी हुई है इसको हम अलग कर देंगे। तो फ्रेंड, मैं जल्दी से इसको अलग कर लेता हूँ। तो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से मैंने इन पत्तियों को अलग कर लिया है। और फ्रेंड, जो इसके बाद में हमें क्या करना होगा, हमें एक वायर लेना होगा। इस प्रकार से हमें एक वायर ले लेना होगा और जो हमारी ऊपर वाली जो पत्तियां हमने कट की थी उन दोनों टर्मिनलों को आपस में इस वायर से, फ्रेंड आपके पास में सोल्डरिंग आयरन हो तो आप सोल्डरिंग आयरन से इन दोनों को आपस में कॉमन कर सकते हो, नहीं तो आप इस प्रकार से एक वायर का टुकड़ा लेके इन दोनों को आपस में कनेक्ट कर सकते हो। फ्रेंड, मैं जल्दी से इनको कनेक्ट कर लेता हूँ। तो चलिए फ्रेंड, मैंने दोनों पत्तियों को आपस में कनेक्ट कर लिया है। कुछ इस प्रकार से दोनों को आपस में शॉर्ट कर लेना है। उसके बाद में फ्रेंड, हमें एक जंपर वायर लेना है इस प्रकार का। फ्रेंड, एक जंपर वायर ले लेना है और जो ये पत्ती लगी हुई है जिनको हमने आपस में कॉमन किया था फ्रेंड, इस वायर को भी यहीं पे कुछ इस प्रकार से कनेक्ट कर देना है। तो चलिए फ्रेंड, मैंने अच्छे से जंपर वायर को भी कुछ इस प्रकार से इसके अंदर कनेक्ट कर लिया है। उसके बाद फ्रेंड, हमें एक ब्रश लेना है और जो हमारी ऑडियो आईसी है उसके पास से इसको हमें इस प्रकार से क्लीन करना होगा। तो फ्रेंड, आप वीडियो में बने रहिए। अब जो हम ट्रिक परफॉर्म करने वाले हैं उसका मेन टॉपिक यहीं पे है। फ्रेंड, क्या करना होगा, अब हमें जो हमारा ये जंपर वायर है इसको फ्रेंड क्या करना होगा, हमारी LNB इसमें कनेक्ट कर देनी है और जो हमारे ऑडियो और वीडियो के आउटपुट है इसमें हमें जो हमारी टीवी है उसके अंदर कनेक्ट कर लेने हैं। उसके बाद में फ्रेंड, जब इसमें सिग्नल आ जाते हैं और हमारी वीडियो चलने लग जाती है तो फ्रेंड क्या करना होगा, हमारे जो जंपर वायर है इसको फ्रेंड, जो हमारी ऑडियो आईसी लगी हुई है इसके पास में जो रजिस्टेंस और प्रतिरोध लगे हुए हैं फ्रेंड, इसके ऊपर हमें इस वायर को इस प्रकार से टच करके देखना होगा। जैसे हमने यहाँ पर टच किया हमारी ऑडियो नहीं आ रही है, यहाँ पर टच किया नहीं आ रही है, इस प्रकार यहाँ पर टच किया नहीं आ रही है और जैसे यहाँ पर टच किया तो फ्रेंड आपको क्या करना होगा, इस प्रकार से आपको टच करके देखना होगा। तो फ्रेंड, ये जो कंपोनेंट 4-5 कंपोनेंट पास में लगे हुए हैं इनके अंदर आपकी जो ऑडियो है वो आने लग जाएगी और बिल्कुल क्लियर ऑडियो आपकी आने लग जाएगी। मतलब आपका ये प्रॉब्लम बिल्कुल 100% सॉल्व हो जाएगा। तो फ्रेंड, आप इस ट्रिक को एक बार घर पर करके ज़रूर देखें। फ्रेंड, आपको जहाँ पर भी ऑडियो आपकी आने लग जाती है वहीं पे आपको इसको सोल्डरिंग आयरन से वायर को सोल्डरिंग कर देनी है।
फ्रेंड इनको कॉमन करने का एक मकसद तो यही था कि फ्रेंड एक जब हमारी एक जो ऑडियो आउटपुट है इसके अंदर ऑडियो आउटपुट के अंदर आने लग जाएगा ऑडियो, तो फ्रेंड इसमें क्या है एलईडी के अंदर एक ही चैनल वर्क करेगा, यानी कि हमारा एक स्पीकर ही वर्क करेगा। इसलिए इनको दोनों को शॉर्ट करके हमने एक ही चैनल से दोनों के आउटपुट ले लिए हैं। तो फ्रेंड आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। फ्रेंड आपको इस जुगाड़ में भी यूज करता हूँ, आपको ये जुगाड़ मेरे सेट टॉप बॉक्स के अंदर मैं दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड ये मेरा सेट टॉप बॉक्स है जो करीबन 1 साल से वर्क कर रहा है और इसी ट्रिक से मैंने इसमें यूज की हुई है। इसी प्रकार से मैंने दोनों टर्मिनलों को शॉर्ट किया हुआ है। और फ्रेंड जो ये वायर है मैंने यहाँ पर सोल्डरिंग आयरन से सोल्डरिंग कर दिया है। फ्रेंड ये प्रॉपरली वर्क करता है, इसमें मेरे को अभी तक कोई भी दिक्कत नहीं आई। तो फ्रेंड आपने चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया तो कृपया वीडियो को लाइक ज़रूर करें।